सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं रेडमी A3 के फ़ोन में। अगर आपके फ़ोन में वॉल्यूम कम आ रहा है, इस प्रॉब्लम में आप परेशान हो, इसको अगर बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे आवाज़ को, इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। लास्ट तक हमारी वीडियो में बना रहिए। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सेटिंग को ओपन करना है, आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। ऊपर की तरफ आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है, या सर्च का आइकन देखने को मिलता है, सर्च के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो आपके सर्च बार देखने को मिलेगा। यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना AMOHO। इसके बाद पहला वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको अपने फ़ोन पे क्लिक करना है। इस पर जब क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। फर्स्ट वाला ऑप्शन है, इसको ऑन कर देना है। इसके बाद जितना वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो, यहाँ से कम करना चाहते हो या बढ़ाना चाहते हो, यहाँ से बढ़ा लीजिए। इसके बाद मैं आपको आगे की जानकारी बताता हूँ। गैस, अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगती है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।